ये लोग कोटड़ी की कांतली नदी पुलिया के ऊपर से तकरीबन 3 फीट पानी गुजरता हुआ और पुलिया के दोनों तरफ वाहनों की काफ़ी लंबी कतार। पुलिया के दोनों तरफ वाहनों की लगी काफ़ी लंबी कतार और कांतली नदी का बढ़ता जल स्तर। नदी की पुलिया से तकरीबन 3 फीट ऊपर से गुजरता हुआ पानी खतरे के निशान से ऊपर चलती हुई कांतली नदी